बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मानसून बारिशों के ताकतवर सिलसिले के बायस आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों के सिलसिले वक्फे वक्फे से जारी रहे। ताहम इस दौरान आज से बारिशों के इस सिलसिले की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होगा, जिसके बायस आज और आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में वक्फे वक्फे से मानसून की तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले जारी रहेंगे, जबकि इस दौरान बारिशों के इस सिलसिले के बाद मानसून बारिशों का एक और नया ताकतवर और तूफ़ानी सिलसिला मुल्क में दाखिल होने को तैयार है। तफसीलात के मुताबिक आज और आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान शुमाल मशरक़ी वस्ती और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, सियालकोट, नारवाल, हाफिजाबाद, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बाउद्दीन, अटक, चकवाल, जलम, सरगोदा, भक्कर, जंग, फैसलाबाद, साहिवाल, पाकपतन, बावलनगर, वाड़ी, मुल्तान, लिया, डेरा गाजी खान, बावलपुर, बावलनगर, रहीमियार खान समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान बाज़ इलाकों में 50 से 100 मिलीमीटर तक मूसलाधार बारिश होने का इम्कान है। ताहम इस दौरान कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, लालकाना, बदीन, ठट्ठा, थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी, इस्लामकोट, छाछरो, सांगड़, नवाबशाह, मोरो, नौशेर फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शहदादकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के तमाम इलाकों में आने वाले 3 से 4 रोज़ के दौरान गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान बाज़ इलाकों में शदीद तरीन मौसमी सूरत हाल भी पैदा होने का खतरा है। ताहम इस दौरान सिंध के तमाम इलाकों में कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान दीर, चित्राल, स्वात, पेशावर, बन्नू, क्वाट, मर्दान, नौशेरा, मानसरा, सवात, वज़ीरिस्तान, हरीपुर, करक, डेरा इस्माइल खान, कालाम, सवाबी, मुजफ्फरगढ़ समेत खैरतुनखा के तमाम इलाकों में कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों के बायस नदी नालों में दुगयानी और लैंडस्लाइड का खतरा मौजूद है। जबकि इस दौरान बलूचिस्तान की बात करें तो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। ताहम इस दौरान मशरकी और शुमाल मशरकी बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें ज़ोब, बारखान, कोलू, लवराई, किला सैफुल्लाह, किला अब्दुल्ला, डेरा बुगटी, सिब्बी, नसीराबाद, खुशदार, बेला में गरज चमक और तेज़ आंधी के साथ कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि बारिशों का यह सिलसिला आने वाली 3 से 4 रोज़ के दौरान वक्फे वक्फे से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जारी रहेगा, जबकि इस दौरान बारिशों के इस सिलसिले के बाद बारिशों का एक और नया सिलसिला जुलाई के पहले हफ्ते के दौरान मुल्क को मुतासर करने जा रहा है।